अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। तो आज मेरा न्यू वीडियो है, तो कुछ खास नहीं है। हाँ मुस्तफ़ा, आज वीडियो में क्या करना है? ठीक है, बेहतर है। अभी इंजन की तैयारी चल रही है और तो पिक्चर वगैरह डालने हैं। उसके बाद आगे की हम आगे बालों बताएंगे वो क्या होगा। ठीक है। वीडियो लास्ट तक देखो। तो अभी हम लोग इंजन बनाएंगे हाइलेक्स का। तो हमारा उस्ताद मोहम्मद अली इंजन बनाएंगे साथ में मिल के। तो प्यास लगी थी तो पानी पीऊँगा। वीडियो लास्ट तक देखो, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको दिखाऊंगा।